उसकी रेसिपी। तो ये बैगन को मैंने साफ़ कर लिया है अच्छे से, और ये इधर मैंने प्याज लिया है, अदरक लहसुन मिर्च को दरदरा कूट लिया, और ये टमाटर, और ये नमक हम स्वादानुसार डालेंगे, और ये कुछ मसाले हैं। तो ये तेल हम थोड़ा सा डालें हैं पहले, और ये प्याज का हम पेस्ट बनाएंगे। तो ये प्याज को हम पीसेंगे। तो ये मैंने पीस लिया। ये एक तरफ हम बैगन को कट करेंगे बीच से। तो ये देखिए ऐसे कट करना है, ये ऐसे एक तरफ बस। तो ये बैगन को हम कढ़ाई में डाल देंगे और इसे थोड़ी देर भूनेंगे ढक के। तो ये देखिए हम भून लिए हैं, थोड़ा ही भूनना है, ज़्यादा नहीं। अब उसी पैन में हम तेल डाल के जीरा डालेंगे, राई डालेंगे और मेथी दाना डालेंगे, और ये अदरक लहसुन जो है इसको डालेंगे, और ये प्याज अब हम डालेंगे इसमें। तो प्याज को अच्छे से भूनेंगे ढक के। तो अच्छे से हम इसे भूनेंगे ढकते हुए। तो ढकने से क्या होगा, जल्दी हो जाएगा। तो ये प्याज हमारा हो गया। अब टमाटर हम डाल देंगे और कुछ हम मसाले डालेंगे इसमें। तो जैसे हम हल्दी पाउडर डाल दिए, धनिया पाउडर डाल दिए, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दिए, थोड़ा सा नमक स्वादानुसार, और इसे ढक के थोड़ा पकाएंगे। तो ये अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, आधी गिलास। आप चाहो तो और भी ग्रेवी कर सकते हो, मतलब पतला कर सकते हो। तो इसे हम ढक के अब पकाएंगे 2 मिनट के लिए। तो ये उबाल इसमें आ गया है। अब हम बैगन डाल देंगे। तो ये बैगन को डाल दिया और ढक देंगे, धीमी आंच में पकने देंगे। तो ये इसे अभी और थोड़ा पकाएंगे हम। ये अच्छे से चला दिए थोड़ा सा। तो ये हमारा रेडी हो गया है बैगन। और ये हम लास्ट में इसमें थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल देंगे। तो ये देखिए हमारा बैगन मसाला रेडी हो गया है फ्रेंड्स, आप भी बनाओ।